अच्छा, ये जो सीआर है, जो भी है, स्टूडेंट सीआर अगर भूल जाए तो कल उन्होंने बहुत लेट 4 बजे कहीं हाजिरी भेजी थी, तो मैं उस वक्त मैं नहीं होता, फिर शाम को मुझे टाइम मिला, मेरी बड़ी सिस्टर की डेथ हुई है, मैं उधर जाता हूँ हर रोजाना, वो यहाँ से दूर है। तो आप लोग ऐसा किया करें कि ये जो है फौरन लेक्चर के बाद 5, 10, 15 मिनट के अंदर हाजिरी जो है ना भेज दिया करें, ताकि मैं फॉरवर्ड कर दूँ। अच्छा, ये अब नजर आ रहा है शेयर्ड लेक्चर? नो सर, शेयर नहीं हुआ? आ रहा है सर, आ रहा है। अच्छा, नो, आपने बड़ी जल्दी कह दिया भाई। नो, ये फुल स्क्रीन। यहाँ हमने छोड़ा था आपका लेक्चर, ये प्रॉपर्टीज हम पढ़ रहे थे कि डिजाइनेबल प्रॉपर्टीज, तो एनवायरनमेंट पे आकर रुके थे। तो ये सेफ्टी के अंडर में आता है एनवायरनमेंट भी। एक्चुअल सेफ्टी जो लाइव एक्टिव सेफ्टी, वो तो ये है कि वो टॉक्सिसिटी और फ्लेमेबिलिटी, उसके लिए A1, A2, A3, B1, B2, B3 6 क्लासिफिकेशन है, ये आप याद रखें। और ये फ्रॉम लेफ्ट टू राइट जो है टॉक्सिसिटी एक्स एक्सिस में बढ़ती है, और बॉटम अप वर्टिकल एक्सिस में, वाई एक्सिस में फ्लेमेबिलिटी बढ़ती है। तो हमें वो चीज चूज करनी है, इसकी फ्लेमेबिलिटी भी कम हो और टॉक्सिसिटी भी कम हो। अच्छा, अब एनवायरनमेंट का इफेक्ट जो है ना, ये 1-2 दिन में, 10 दिन में, 20 दिन में भी नहीं होता, 50 साल में भी नहीं होता, 100 या 200 साल में होता है। उसका इफेक्ट 100 या 200 साल में होता है। तो ये साहब, ये दोनों इकट्ठे, आप लोग हॉस्टल में बैठे हुए हैं या घर में? या हसन, आप हॉस्टल में या घर में? या सर बुला रहे हैं अपना माइक आप। नहीं, आप हॉस्टल में या घर में? सर घर में है ये। अच्छा, साथ कौन भाई बैठा हुआ है? सर क्लास फेलोज ही हैं। अच्छा, ठीक है, तो एक साथ अटेंड करना है, पड़ोस में रहते हैं? सर हम तैयारी कर रहे हैं पेपर्स की। यानी कि क्लास फेलो है और एक लेट के वो सुन नहीं रहा, दूसरा उसका काम कर रहा है, मैं सुन लूंगा, आपको बता दूंगा, ये हो रहा है? नहीं सर, दिखाओ सर को क्या कर रहे हैं। तो एक सोया हुआ था, वो भी उठा है, इसलिए मैं कहता हूँ कैमरा ऑन सर रखो। को दोबारा दिखाओ क्या कर रहे हैं। हाँ, कैमरा ऑन रखो। कैमरा ऑन करो सर, ये देखिए सीधे हो गए। हाँ, ये क्या हो रहा है? एक डिवाइस पे दो बंदे, एक डिवाइस पे दो बंदे नहीं चलेंगे, अपनी अपनी डिवाइस लगाओ। है आपकी डिवाइस है। अच्छा जी, सर अहमद से कहें डिवाइस का है इसकी। अहमद डिवाइस का है आप। डिवाइस। अच्छा, अब मैं लेक्चर शुरू कर रहा हूँ। ओजोन डिप्लीशन पोटेंशियल और ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल, ये दो प्रॉपर्टीज हैं जो 1-2 दिन में इसका असर नहीं होता, इसका असर 100 साल बाद होता है, जिसको इवेल्यूएट किया जाता है। 200 साल से दुनिया जो है इंडस्ट्रियल तरक्की कर चुकी है। 200 साल पहले 19वीं सदी से हम इंजन ईजाद कर चुके हैं, और उन इंजनों की वजह से हम फ्यूल यूज करते हैं, और वो एक फॉसिल फ्यूल है, कोयला है या ऑयल और गैस है, ये चीजें हम यूज करते हैं। तो उसकी वजह से, इंडस्ट्रियल एक्टिविटी की वजह से, उसके बाद ऑटोमोबाइल भी ईजाद हो चुकी है, तो 150-200 साल से हम यूज कर रहे हैं। तो ट्रक्स, व्हीकल्स, कार्स, उनका जो इमिशन है उसकी वजह से पोल्यूशन हो रहा है। तो उसकी वजह से हवा में कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन बढ़ रही है, और ये 200 साल के बाद इतना इफेक्ट हुआ है कि ग्लोबल टेम्परेचर का मतलब समझ लिया, वो बाद में बताऊंगा। ग्लोबल टेम्परेचर 1 डिग्री राइज हुआ है। ग्लोबल टेम्परेचर वो है जिसका पूरी दुनिया का एवरेज, पूरी दुनिया बहुत बड़ी है, ग्लोब है, और ग्लोबल का मतलब प्लेनेट, पूरा जमीन पूरा गोला जो है जमीन का प्लेनेट है, बॉल है। तो उस नॉर्थ पोल से साउथ पोल तक और ईस्ट से लेकर वेस्ट तक जितने भी प्लेसेस हैं, चाहे वो माउंटेन है, ग्लेशियर है, ठंडी जगह है, गर्म जगह है, डेजर्ट है, उन सब का एवरेज निकालें तो साल का एवरेज टेम्परेचर फर्ज कीजिए 15 डिग्री सेंटीग्रेड वर्ल्ड का बनता है। इसको हम कहते हैं ग्लोबल टेम्परेचर। तो इस टेम्परेचर ये कांस्टेंट रहना चाहिए साइंस के लिहाज से। क्यों कि सूरज की मदद से हम जितनी हीट लेते हैं, जमीन जितनी हीट लेती है, और बाय रेडिएशन, यानी सूरज लाखों किलोमीटर दूर है, करोड़ों किलोमीटर दूर है, और वहां से जो रेडिएशन के जरिए खला से होते हुए हीट आती है, खला को यानी हीट को माइक्रोवेव यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की शक्ल में आती है। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की जो हीट है उसको किसी मीडियम की जरूरत नहीं है, एयर की जरूरत नहीं है, गैस की जरूरत नहीं है, तो वो खला से भी यानी वैक्यूम से भी होके आती है। तो वो जब इंफ्रारेड और अल्ट्रावायलेट और तमाम विजिबल लाइट जब जमीन पे पड़ती है, तो वो सॉलिड चीजों को, यानी जमीन की सरफेस को, माउंटेन को, हमारे मकानों की दीवारों को, इन चीजों को गर्म करती है बाई रेडिएशन।
रेडिएशन उसमें एब्जॉर्ब होती है। फिर ये बाई हमारी जो हवा है वो उसको बाई कंडक्शन कन्वेक्शन ये हीट ट्रांसफर होती है, फिर हवा का टेम्परेचर बनता है। अच्छा, अब ये जो डायरेक्ट सनलाइट से हवा गर्म नहीं होती कभी भी, क्योंकि सनलाइट जो है ना वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होती है, और वो उसको वो जो है ना हवा में जब तक कोई बाइपोलर मटेरियल ना हो, लाइक कार्बन डाइऑक्साइड या वाटर वेपर, तो वाटर वेपर और कार्बन डाइऑक्साइड जो है ना डायरेक्ट सनलाइट की हीट एब्जॉर्ब करते हैं, बाकी हवा नहीं करती। तो हवा में अगर कार्बन डाइऑक्साइड हो, तो जो कि होती है, अब 200 साल से इस्तेमाल कर रहे हैं, तो अपर एटमॉस्फेयर में जब कार्बन डाइऑक्साइड की क्वांटिटी बढ़ जाए, तो ये होता है कि हवा के अंदर जो कार्बन डाइऑक्साइड है और वाटर वेपर है वो हीट को, सोलर हीट को, रेडिएशन को एब्जॉर्ब करता है, और इसको जब हमारी रात के वक्त जब ठंड होती है, सूरज चला जाता है, सूरज नजर नहीं आता, तो रेडिएशन नहीं होती, तो हीट जो जमीन पे जो एब्जॉर्ब हो गई वो खारिज करती है, जमीन आसमान की तरफ वापस जाती है, खला में वापस जाती है, तो उससे जमीन का टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है। लेकिन अगर जमीन के ऊपर कार्बन डाइऑक्साइड की तह जम जाए, तो ये कार्बन डाइऑक्साइड वापस जाने वाली हीट को भी रोक लेती है, वो अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेती है, कुछ हिस्सा चला जाता है, तो इसको हम कहते हैं ग्लोबल वार्मिंग। उसकी वजह से 100-200 साल में तो वर्ल्ड का टेम्परेचर, ग्लोबल टेम्परेचर बढ़ रहा है, एवरेज टेम्परेचर। तो इसको, इसकी वजह से बड़े कैटास्ट्रॉफिक इवेंट्स हो सकते हैं। वो कह रहे हैं कि पिछले 200 साल में तो कम यानी राइज हुआ है, 1 डिग्री सेंटीग्रेड राइज हुआ है, और इससे भी नुकसान हो रहा है। जहाँ जंगल है वो जनाब वो वीरान बन रहे हैं, और जहाँ डेजर्ट है तो वहाँ बारिशें हो रही हैं और ओले पड़ रहे हैं, तो ये उसका इफेक्ट हो रहा है। तो इसको कहते हैं ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल। कार्बन डाइऑक्साइड का ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल 1 है, और तो बाकी दूसरी गैसें जिसमें हमारे रेफ्रिजरेंट शामिल है, ओजोन, जो ओजोन डिप्लीशन भी करते हैं और ग्लोबल वार्मिंग भी करते हैं। तो उसकी वजह है कि उनका फार्मूला, उसका केमिकल मॉलिक्यूल का जो फार्मूला है बहुत बड़ा है, बहुत हैवी है, और ये उसको हम क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स कहते हैं। वो बहुत ही स्टेबल है, और ऊपर जाकर भी वो स्टेबल रहता है, तो उससे डिसइंटीग्रेट नहीं होता। तो बड़े मॉलिक्यूल अपने अंदर वो जो है रेडिएशन को एब्जॉर्ब करते हैं, तो उससे भी ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती है। तो उस जो रेफ्रिजरेंट का ये वाला पोटेंशियल, आप उसको हम कंपेयर करते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड के मुकाबले में वो हमारी जो रेफ्रिजरेंट गैस है जो हम यूज कर रहे हैं, वो कितना ग्लोबल वार्मिंग में असर डाल सकती है, तो उसको हम कहते हैं ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल। और इस फिनोमिना को, इस प्रोसेस को हम कहते हैं ग्रीन हाउस इफेक्ट। ग्रीन हाउस कहते हैं जो ठंडे ममालिक में, हमारे यहाँ पंजाब में मैंने देखा सर्दी के मौसम में लोग खेतों में बांसों के वो आर्चेज वगैरह बनाकर उसके ऊपर प्लास्टिक की, पॉलीथीन की शीट डाल देते हैं, और एक हाउस बन जाता है। तो इसको हम कहते, उसके अंदर सब्जियां उगाते हैं। तो सब्जियों का मतलब ग्रीन हाउस, यानी बंद जगह पे जहाँ जो है ना बाहर की ठंडी हवा का अमल दखल ना हो, उसको हम कहते हैं ग्रीन हाउस। तो ग्रीन हाउस वो इसलिए बनाया जाता है कि सर्दियों में अंदर टेम्परेचर हाई रहे, और सब्जियां सर्दी की वजह से रात को पाला पड़ता है सर्दी के मौसम में, गर्म इलाकों में, रेंजर खान जैसे इलाकों में भी, तो उसका ये फायदा है कि सब्जियां उगा सकते हैं सारा साल। लेकिन हमारे यहाँ ये इफेक्ट तो बहुत, इसकी कम जरूरत है, हमारे यहाँ मौसम वैसे गर्म होता है। लेकिन जो ठंडे ममालिक है उसमें तो साल के 12 में से 10 महीने सर्दी पड़ती है, और 2 महीने खाली गर्मी पड़ती है, जिसमें वो ग्रीन हाउस की जरूरत नहीं होती। तो वो हमेशा तमाम सब्जियां जो उगाते हैं, सलादें वगैरह, डेली के मिर्च और ये तोरी और ये जो खीरा शीरा, टमाटर, ये चीजें वहां नहीं उगती सर्दी में, तो इसलिए वो ग्रीन हाउस बनाते हैं। तो इस इफेक्ट को हम ग्रीन हाउस लिए कहते हैं कि पूरी जमीन पे यूं समझे कि पूरी जमीन एक खेती है, और उसके ऊपर किसी किसान ने चादर डाल दी है प्लास्टिक की, तो जमीन की हीट खारिज नहीं हो रही, जमीन का टेम्परेचर बढ़ रहा है। तो इसी के हम इसको ग्रीन हाउस इफेक्ट कहते हैं। समझ में आ गई बात? अब दूसरा जो पॉइंट रह गया, ओजोन डिप्लीशन पोटेंशियल। पोटेंशियल मीन सलाहियत। तो ओजोन डिप्लीशन का मतलब कम करना। ओजोन O3 को कहते हैं। O2 जो है वो ऑक्सीजन है जिसका हम सांस लेते हैं, और 0O जो है वो नेसेंट ऑक्सीजन कहलाती है, यानी कि सिंगल O, और O2 दो एटम मिलकर ऑक्सीजन के O2 स्टेबल गैस बनाते हैं, और सिंगल O स्टेबल नहीं है, तो दो O मिलकर O2 बनाते हैं, इसको हम ऑक्सीजन कहते हैं। लेकिन इसी ऑक्सीजन में तीसरा एटम मिल जाए, O3 बन जाता है, तो उसको हम कहते हैं ये ओजोन। तो ओजोन जो है अपर एटमॉस्फेयर में मिलती है, बादलों से भी ऊपर। तो अपर एटमॉस्फेयर में जो ओजोन है वो एक्चुअली वो एक रेडिएशन प्रोटेक्शन का काम करती है। ये शील्ड है
नेचुरल शील्ड है जो सोलर रेडिएशन में अल्ट्रावायलेट वेव भी होती है। बाकी लाइट हमारे लिए मुफीद है, इंफ्रारेड भी थोड़ी मुफीद है, और वो विजिबल लाइट जिसको हम कहते हैं VIBGYOR है, एक सफेद लाइट जिसको कहते हैं, उसमें 7 कलर होते हैं, रेनबो कलर। तो ये जो 7 कलर वाली लाइट है जिसको मिलकर एक व्हाइट कलर बनता है जो दिन की रोशनी में नजर आती है, ये व्हाइट लाइट है। और एक ऐसी लाइट है जो हमें नजर नहीं आती लेकिन उसमें हीट होती है, वो इंफ्रारेड कहलाती है। और एक और लाइट है जो नजर नहीं आती लेकिन बहुत ज्यादा हीट होती है, उसकी फ्रीक्वेंसी बहुत ज्यादा होती है, हाई फ्रीक्वेंसी और लो वेवलेंथ, स्मॉल वेवलेंथ, और वो होती है अल्ट्रावायलेट। ये जो अल्ट्रावायलेट वेव्स हैं ये जमीन पे आती हैं तो वो नुकसान देती हैं। तो इसीलिए सनलाइट अमेरिका में और एडवांस कंट्रीज में आजकल महकमा मौसमियात वाले ये इसका अल्ट्रावायलेट इंडेक्स भी शाये करते हैं महकमा मौसमियात, टेम्परेचर के साथ साथ और बादलों के साथ हालात के साथ साथ बारिश के हालात के साथ ये भी बताते हैं कि गर्मी के मौसम में वो इसलिए कि स्कूल के बच्चे खेलते हैं मैदान में, उनका एक वक्फा होता है स्पोर्ट्स का, तो बच्चों को बाहर छोड़ दिया जाता है, उससे बच्चे बीमार होते हैं क्योंकि सुबह 10 से लेकर शाम को 2 बजे तक या शाम को 4 बजे तक अल्ट्रावायलेट रेज बहुत ज्यादा होती है सूरज में गर्मी के मौसम में। तो उससे नुकसान होता है, वो नजर नहीं आता, उससे कैंसर होता है, स्किन कैंसर होता है। बहुत से लोग सर्द ममालिक में गर्मियों में खुशी मनाते हैं, बीच पे चले जाते हैं, सारे कपड़े उतार के दम धड़म लेटते हैं रेत के ऊपर समुद्र के किनारे, उससे भी कैंसर होता है क्योंकि वो सूरज डायरेक्ट अल्ट्रावायलेट रेज उस पर पड़ती है। तो ओजोन जो है हमें अल्ट्रावायलेट वेव से बचाता है। तो ओजोन डिप्लीशन का मतलब ओजोन को खत्म करना। तो हमारे जो रेफ्रिजरेंट्स है ये 1989 में ये चीज डिस्कवर हुई, स्पेस कैसे फोटो लिए गए इंफ्रारेड कैमरे की मदद से, तो पता चला कि साउथ पोल के ऊपर बहुत बड़ा होल है, यानी कि बादलों में ओजोन की जो लेयर है वो जो है ना वो उसमें होल है, यानी ओजोन नहीं है उधर, और वहां से डायरेक्ट इंफ्रारेड और अल्ट्रावायलेट रेज जा रही है जमीन पे। इसको नाम उन्होंने दिया है ओजोन होल। ओजोन होल यानी यहाँ से ओजोन में सुराख है, ये एक चादर है ओजोन की जमीन के ऊपर आसमानों में, तो वो चादर फटी हुई है और उसमें होल है, इसलिए उसको कहते हैं ओजोन होल। इस ओजोन होल की वजह वो बताते हैं कि ये जो हम रेफ्रिजरेंट यूज कर रहे हैं पिछले 100-150 साल से, ये जितने भी हैं क्लोरोफ्लोरो जो ना ये जो जितने भी वो जिसको फ्रीओन कहते हैं क्लोरोफ्लोरो कार्बन, तो ये बहुत डेंजरस हैं और इसकी वजह से हुआ है। जब से इन्होंने पाबंदी लगाई 1980s में, 90s में, 1920s में और अभी तक, तो उन्होंने पिछले 40-50 साल में, 30 साल में काफी कामयाबी हासिल की है। उन्होंने नए नए रेफ्रिजरेंट इंट्रोड्यूस कराए जो हाईली डेंजरस थे, फ्रीओन 11, R11 और R11 और R12 ये सबसे डेंजरस थे, और R22 इन तीनों को उन्होंने पाबंदी लगा दी। 1990 के बाद इनका यूज नहीं हो रहा, इनका इस्तेमाल, इनकी प्रोडक्शन, इसका डिस्ट्रीब्यूशन ये टोटली बैन है, तो उससे काफी असर पड़ा है। अब वो कहते हैं कि ये ओजोन की चादर का जो होल था वो कम हो गया, तो इसलिए वो फिर आजकल जो रेफ्रिजरेंट बनते हैं उसके एवेल्युएट इस तरह किया जाता है कि इसका ओजोन डिप्लीशन पोटेंशियल क्या है और ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल क्या है। तो दिस इज ओवरऑल सेफ्टी ऑफ द वर्ल्ड यानी प्लेनेट, इसलिए इसको भी मैंने सेफ्टी के अंदर में डाला है। अदरवाइज सेफ्टी का मतलब ये होता है कि इसकी टॉक्सिसिटी लेवल क्या है और फ्लेमेबिलिटी लेवल क्या है। अब ये जो है डी आइटम है जो डिजायरेबल प्रॉपर्टीज हैं रेफ्रिजरेंट की, उसमें एक ये भी है। तो अच्छा, ऊपर की जो डिस्कशन है इससे आपको साबित ये होना चाहिए कि ओजोन डिप्लीशन पोटेंशियल और ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल कम से कम होना चाहिए रेफ्रिजरेंट का, और ओजोन डिप्लीशन पोटेंशियल को हम फ्रीओन 11 का जो ओजोन डिप्लीशन पोटेंशियल है जो भी है उसको हम न्यूमेरिकली वो नहीं करते, हम इसको 1 कहते हैं। ओजोन डिप्लीशन पोटेंशियल का जो भी पोटेंशियल है जिसने अब तक नुकसान किया उसको हम एक, ये बेस लेवल है, ये हमारा स्टैंडर्ड है, इसका नंबर 1 देंगे। तो ओजोन डिप्लीशन फ्रीओन 11 R11 का 1 है, तो कार्बन डाइऑक्साइड का ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल 1 है। तो जो चीज इसके मुकाबले में 1000 गुना ज्यादा ओजोन डिप्लीशन करती है R11 के मुकाबले में, उसको हम कहेंगे उसका ओजोन डिप्लीशन पोटेंशियल 1000 है। इसी तरह कार्बन डाइऑक्साइड के मुकाबले में जो रेफ्रिजरेंट ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल 1000 गुना ज्यादा करता है तो उसको हम कहेंगे इसका DWP 1000। तो अब उसको समझ लें कि हम कैसे इवेल्युएट करते हैं। अच्छा, इसके अलावा कॉस्ट एंड अवेलेबिलिटी, कोई भी चीज इंजीनियर या इंजीनियरिंग पूरी दुनिया साइंसदान इंजीनियर मिलकर कोई चीज प्रोड्यूस करते हैं
तो उसका मकसद ये नहीं होता कि खाली रिसर्च करें और ऐसी चीज बनाएं जो लोगों को कभी मिल नहीं सकती। वो इतनी महंगी होगी कि लोग बस ख्वाब ही देखते रहें। तो जिस तरह हमारे बजट बनते हैं, ये कर दिया जाएगा, वो कर दिया जाएगा, वो भी सस्ता हो जाएगा, वो हो जाएगा, हमारी इम्पोर्ट बढ़ जाएंगे, हमारे एक्सपोर्ट बढ़ जाएंगे, हमारे नहरे हो जाएंगे, हम जो ना शहद और दूध की नहरें बहा देंगे। तो ये जो है ना, साइंसदान ये नहीं करता। साइंसदान तो कहता है कि भाई ऐसी चीज बनाओ जो लोगों को फायदा भी हो और उसको इस्तेमाल भी कर सकें, आसानी से मिलती भी हो और कीमत भी कम हो। तो वो कहलाती है चीप एंड इजीली अवेलेबल। ये वो प्रॉपर्टी है कि जिसके लिए किसी भी इंजीनियर साइंसदान को काम करना है, चाहे वो बहुत अच्छा रेफ्रिजरेंट बना लें जिसमें सारी अच्छी से अच्छी खासियतें हैं और वो एक्सीलेंट वो है रेफ्रिजरेंट है, लेकिन वो सोने से भी ज्यादा महंगा है और वो मिलता ही नहीं है, सिवाय किसी एक आध मुल्क के उसकी मोनोपोली है और वो देते ही नहीं किसी को। तो इसलिए ऐसे रेफ्रिजरेंट जो महंगा भी हो और अवेलेबल भी ना हो, तो ऐसे को हम रिकमेंड नहीं करते। तो उसके बाद ये जो डिजायरेबल प्रॉपर्टीज का टॉपिक है ये खत्म हो गया। अब हम नया टॉपिक शुरू करते हैं, क्लासिफिकेशन। हम रेफ्रिजरेंट्स को क्लासिफाई बेशुमार तरीकों से कर सकते हैं। तो ये जो क्लासिफिकेशन ट्री है आपके सामने, ये स्ट्रक्चरल डायग्राम है। तो ये टॉप पे लिखा है क्लासिफिकेशन ऑफ रेफ्रिजरेंट्स और उसकी मेन क्लासिफिकेशन, ग्रुप ऑफ क्लासिफिकेशन बनती है कैटेगरीज: केमिकल, फंक्शनल, सेफ्टी। यानी रेफ्रिजरेंट्स को हम केमिकली, फंक्शनली और सेफ्टी वाइज 3 कैटेगरीज में डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। उसकी केमिस्ट्री क्या है, वो काम क्या करती है और वो सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से वो कहाँ खड़ी है। तो ये तो हो गई 3 बेसिक क्लासिफिकेशंस। अब केमिस्ट्री में जब आ जाए तो केमिस्ट्री 2 किस्म की होती है, ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक। तो कुछ सब्सटेंसेस ऐसे हैं जो ऑर्गेनिक होते हैं, कुछ इनऑर्गेनिक होते हैं। तो जो ऑर्गेनिक के अंडर में आते हैं उसकी क्लासिफिकेशन यहाँ दी हुई है ऑर्गेनिक के अंडर में, और जो इनऑर्गेनिक हैं उसकी क्लासिफिकेशन ये दी है, ये 1 2 3 ये 5 6 है: वाटर, अमोनिया, हवा, एयर, कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड। ये वो नेचुरल रेफ्रिजरेंट भी कहलाते हैं कि नेचुरली जो एटमॉस्फेयर में मिल जाते हैं या नेचुरली हम उसको प्रोड्यूस कर सकते हैं। इसके लिए कोई बड़ी केमिस्ट्री की जरूरत नहीं है, कोई फैक्ट्री या प्लांट लगाने की जरूरत नहीं है, इसलिए हम इसको नेचुरल रेफ्रिजरेंट कहते हैं। तो ये इनऑर्गेनिक इसलिए है कि इसका ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से कोई ताल्लुक नहीं है। तो ऑर्गेनिक की डेफिनेशन ये कि वो या हेलोकार्बन होते हैं, यानी हेलोजन ग्रुप जो पीरियोडिक टेबल में 7वां कॉलम होता है, हेलोजन होते हैं उसमें। तो वो हेलोजन कार्बन विद हेलोजन कॉम्बिनेशन, तो ये वो ग्रुप है। उसकी क्लास, उसके अंदर में वो आती है मीथेन सीरीज, इथेन सीरीज, प्रोपेन सीरीज और ब्यूटेन सीरीज। तो ये मीथेन, इथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन ये ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आपने इंटर साइंस में पढ़ा होगा। तो मीथेन वो जिसमें कार्बन, ये वो हाइड्रोकार्बन उसको कहते हैं, इसमें कार्बन के एटम्स और हाइड्रोजन के एटम्स। तो नेचर में जो चीजें पाई जाती हैं उसको ऑर्गेनिक कहते हैं, और नेचर में जो ऑयल वगैरह हमें मिलता है, फ्यूल्स वगैरह, उसको हम हाइड्रोकार्बन कहते हैं कि उसमें हाइड्रोजन होता है और कार्बन होता है, कार्बन के साथ हाइड्रोजन का मिलाप होता है। अब हाइड्रोजन के साथ कोई और चीज भी मिल जाए तो फिर उसको हम हेलोजन ग्रुप में से कोई एक ले लेते हैं, मसलन आयोडीन, ब्रोमीन, क्लोरीन, और ये चीजें अगर उसमें मिला दी जाए तो फिर वो हेलोकार्बन बन जाता है। तो मीथेन जो है, मीथेन सीरीज हुआ जिसमें कार्बन एटम 1 होगा, इथेन सीरीज हुआ जिसमें कार्बन के 2 एटम। ये एक फार्मूले की बात हो रही, जिसमें एक उसके फार्मूले में 1 कार्बन एटम होगा, मीथेन कहलाएगा, मीथेन सीरीज वाला हेलोकार्बन कहलाएगा। और जो आपको पता कार्बन की 4 वैलेंसी होती है। तो अब ये इथेन सीरीज में जो है ना, इथेन में कार्बन कार्बन का एक बॉन्ड बनता है और जाहिर कार्बन की 4 वैलेंसी होती है, तो एक बॉन्ड तो कार्बन कार्बन का बन गया, बाकी 3 एक कार्बन के 3 दूसरे कार्बन की वैलेंसियां खाली है, यानी कि 6 मजीद एटम उसके साथ कॉम्बिनेशन कर सकते हैं। इसको हम इथेन सीरीज कहते हैं। प्रोपेन जिसमें 3 कार्बन एटम आपस में बॉन्ड बनाते हैं, कार्बन कार्बन कार्बन, सी सी सी। तो ये उसके बाद इसका मतलब है इसकी जो 3 और 3 6 7 8 वैलेंसियां इसकी खाली हैं, तो मजीद 8 एटम उसके साथ किसी और यानी हाइड्रोजन और किसी और एलिमेंट के मिल सकते हैं। इसके अलावा साइक्लिक ब्यूटेन, साइक्लिक का मतलब क्लोज, साइक्लिक तो ना ओपन चेन फार्मूला होता है, कार्बन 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 एक लाइन बनाते हैं, और जो साइक्लिक होता है वो कार्बन कार्बन मिलकर एक सर्किल बनाते हैं या क्रॉस फिगर, और हेक्सागोन या पेंटागोन या साइकिल सर्किट बनाते हैं, तो उसको हम साइक्लिक कहते हैं। तो ये ब्यूटेन उसको कहते हैं, इसमें 4 कार्बन एटम, 4 कार्बन।
तो ये ब्यूटेन सीरीज, मीथेन से ब्यूटेन सीरीज तक ये हेलोकार्बन, हेलो इसलिए इसमें हेलोजन का एक आइटम भी शामिल होगा। अच्छा, हाइड्रोकार्बन वो है जो प्योर फ्यूल्स हैं जो हम यूज करते हैं, मसलन मीथेन गैस है, घर में जो आप सुई गैस इस्तेमाल करते हैं, कुकिंग करते हैं, और जो पाइपलाइन से आती है वो आपके सुई, जैकोबाबाद के पास बलूचिस्तान में सुई एक जगह है, वहां से आती है, इसको हम सुई गैस भी कहते हैं। ये मीथेन है, ये नेचर में बनती है। आपके जहाँ कैटल फार्म है, भैंसों का बाड़ा है, कट्टे शट्टे पालते हैं, वहां गोबर होते हैं, गोबर से खास किस्म की बदबू निकलती है, वो मीथेन गैस की होती है। अच्छा, प्योर मीथेन जो जमीन से निकलती है वो भी पुराने गले सड़ा जो मटेरियल है, जो दरख्त हैं, पौधे हैं, नीचे दब गए लाखों साल पहले, उसका या तो कार्बन बन जाता है या फिर मीथेन गैस बन जाती है। तो वो गैस जो है जमीन से हम जब ड्रिल करते हैं तो उसमें से निकलती है, तो वो जो है कई सालों से हम कम से कम 60-70 साल से हम इस्तेमाल कर रहे हैं जमीन के अंदर से। अब वो समंदर के अंदर से भी गैसें निकल रही हैं, वो भी मीथेन गैस कहलाती है। तो अब ये जो है ईथेन, तो इसी तरह इथेन है, मीथेन, इथेन में 2 कार्बन आइटम होते हैं, तो इथेन गैस कहलाती है। ये भी आप देखेंगे, ये जो आपने देखा होगा कि वेल्डर्स, गैस वेल्डर, जिसमें एक सिलेंडर होता है गैस का और दूसरा होता है ऑक्सीजन का, तो वो उसमें इथेन वगैरह यूज करते हैं। तो मीथेन, इथेन और प्रोपेन, प्रोपेन भी एक गैस है जिसमें 3 कार्बन आइटम होते हैं। तो ये मीथेन, इथेन, प्रोपेन डायरेक्ट फ्यूल्स हैं, इसमें कोई हेलोजन नहीं है, कुछ सिर्फ कार्बन और हाइड्रोजन है, इसलिए इसको हाइड्रोकार्बन कहते हैं। लेफ्ट साइड पे जो है ये भी कार्बन और हाइड्रोजन है, हाइड्रोकार्बन है, लेकिन उसको हाइड्रोकार्बन इसलिए नहीं कहते, उसमें हेलोजन भी होता है। हाइड्रोजन के अलावा भी कुछ एलिमेंट होते हैं, तो वो हेलोजन ग्रुप के, इसलिए इसको हेलोकार्बन कहते हैं। तो ये तो हो गया केमिकल डिवीजन, केमिकल क्लासिफिकेशन ऑफ रेफ्रिजरेंट्स। अब ये रेफ्रिजरेंट काम क्या करते हैं, जो भी वो काम करते हैं उसके लिहाज से हम इसको डिवाइड करें, क्लासिफिकेशन करें, कैटेगरी बनाएं, वो बनती है प्राइमरी रेफ्रिजरेंट और सेकेंडरी रेफ्रिजरेंट। प्राइमरी रेफ्रिजरेंट का मतलब, प्राइमरी जिसका प्राइमरी स्कूल पढ़ते हैं तो वो प्राइमरी है, उसके बाद वो बुनियादी है, उसके बगैर हम आगे नहीं बढ़ सकते, वो इब्तिदा है। तो प्राइमरी वो है जो डायरेक्ट कूलिंग करते हैं, और सेकेंडरी वो है जो इनडायरेक्ट कूलिंग करते हैं। तो प्राइमरी कूलिंग जो है उसमें 2 किस्म की क्लासिफिकेशन है। प्राइमरी रेफ्रिजरेंट को फ्रीऑन भी कहते हैं, उसका नाम है, जेनेट्रॉन भी कहते हैं। इसको जो जिसमें रेफ्रिजरेंट डायरेक्टली मशीन में आता है, आपके कूलिंग डिवाइस में आता है, इसको एयर कूलर कहते हैं, उसके अंदर से लिक्विड आता है, और आपने वेपर कंप्रेशन सिस्टम पढ़ा है, थ्रॉटलिंग के बाद लिक्विड, लो प्रेशर लो टेम्परेचर लिक्विड आता है, वेपर में बॉयल होता है, तो ये कहलाता है प्राइमरी रेफ्रिजरेंट। तो अब ये जो मशीन इस तरह चलती है कि प्राइमरी रेफ्रिजरेंट की मदद से डायरेक्ट एयर को कूल करती है, तो उसको आप कहते हैं डीएक्स। ये देख रहे हैं आप, डीएक्स का मतलब डायरेक्ट एक्सचेंज, डीएक्स का मतलब डायरेक्ट एक्सचेंज, यानी ये हीट डायरेक्टली एक्सचेंज करता है, फ्रीऑन को डायरेक्टली हीट मिलती है एयर कूलर में, तो डीएक्स टाइप एयर कंडीशनर कहलाते हैं। तो उनका कमर्शियल नेम जेनेट्रॉन और फ्रीऑन कंपनियों ने रखे हैं। अच्छा, अब प्राइमरी रेफ्रिजरेंट 2 किस्म के होते हैं। अच्छा, डीएक्स जो है ये किस्म नहीं, ये वो मशीन जो प्राइमरी रेफ्रिजरेंट पे काम करती है उसको डीएक्स टाइप एयर कंडीशनर कहेंगे, ये डीएक्स टाइप रेफ्रिजरेटर कहेंगे। अब ये जो है इसकी क्लासिफिकेशन प्राइमरी की 2 है, सब क्लासिफिकेशन, प्योर प्राइमरी और मिक्सचर, यानी कि प्योर वो है जिसमें एक मतलब एक ही सब्सटेंस है, एक ही कंपाउंड है, और 2 मुख्तलिफ कंपाउंड्स को मिलाने से मिक्सचर बनाए। अब केमिस्ट्री में मिक्सचर का और कंपाउंड का डेफिनेशन आपको पता है। कंपाउंड वो है जो केमिकली रिएक्ट करके एक से ज्यादा एलिमेंट मिलके फॉर्मूले में एक से ज्यादा एलिमेंट्स मिलके बनाते हैं, तो वो जो एक सब्सटेंस के तौर पर प्योर सब्सटेंस पर काम करते हैं उसको हम कंपाउंड कहते हैं। मिक्सचर वो है जिसमें आप उसको सेपरेट कर सकते हैं फिजिकली। प्योर सब्सटेंस को आप केमिकली उसके एटम सेपरेट नहीं कर सकते, फॉर्मूले चेंज नहीं कर सकते। लेकिन मिक्सचर, मसलन पानी में नमक है, तो नमक को आप पानी को बॉयल करके नमक को सेपरेट कर सकते। तो पानी और नमक का मिक्सचर तो है, लेकिन पानी और नमक केमिकली रिएक्ट नहीं करते, ठीक है। तो इसी तरह ये जो है मिक्सचर वो है रेफ्रिजरेंट है जो मुख्तलिफ रेफ्रिजरेंट को मिक्स करके बनाया जाता है। अब मिक्सचर जो रेफ्रिजरेंट है, यानी डीएक्स टाइप रेफ्रिजरेंट, डायरेक्ट रेफ्रिजरेंट, प्राइमरी रेफ्रिजरेंट, उनकी तीसरे स्टेज पे आके मजीद क्लासिफिकेशन हो जाती है, वो है जियोट्रॉपिक और अजियोट्रॉपिक।
जियोट्रॉपिक, अजियोट्रॉपिक, इसकी डेफिनेशन आपको बाद में पढ़ाएंगे। तो आपने देखा होगा कि आजकल वो जो एयर कंडीशनर के डिब्बे पे या एयर कंडीशनर का जो चार्ज करने वाला, गैस चार्ज करने वाला सिलेंडर होता है, उसके ऊपर लिखा होता है R407, R410, R417। तो आजकल ये 400 वाले सीरीज के रेफ्रिजरेंट आ रहे हैं, वो एक्चुअली जियोट्रॉपिक मिक्सचर्स हैं। इसके इनके प्योर सब्सटेंस को मिक्स करके, उसमें R12 तो अभी बैंड है, तो R12 R13 को मिलाने से एक नया रेफ्रिजरेंट बनता है। उसकी प्रॉपर्टीज R12 और R13 दोनों से मुख्तलिफ होंगी, तो वो जियोट्रॉपिक मिक्सचर कहलाएंगे। तो R400 सीरीज यानी उसके नंबर में 400 होगा, 415, 407, 401, 402, इसके हम उसको 400 सीरीज करते हैं। अच्छा, अजियोट्रॉपिक, अरे ये नंबरिंग कैसे करते हैं, उसका एक स्टैंडर्ड है, अशरे का एक स्टैंडर्ड है, R34 स्टैंडर्ड 34। तो ये 34 स्टैंडर्ड के मुताबिक वो हम पढ़ेंगे, तो उसका वो कैसे हम केमिस्ट्री को हम नंबर में कैसे कन्वर्ट करते हैं, यानी कि R407 ये क्या चीज़ है, कैसे बना। ये अशरे के ने स्टैंडर्ड बनाया, कोई नया रेफ्रिजरेंट आए तो हम उसका नाम रखें। उसका नया बच्चा पैदा होता है तो उसको कोई ना कोई नाम दे दिया जाता है, जो भी है। तो कोई बुजुर्ग रख ले, या कोई बड़ा आदमी रख ले, माँ रख ले, बाप रख ले, भाई बहन रख ले, तो उसका नाम पड़ जाता है, वो रजिस्टर हो जाता है। तो वहाँ अशरे अपने नाम, उनके नाम रजिस्टर करती है। लेकिन यहाँ नाम रजिस्टर करने का उसूल है और उन उसूलों का एक स्टैंडर्ड है, वो हम पढ़ेंगे वो बाद में। तो अजियोट्रॉपिक जो है ना, ये दूसरी जैसे में मिक्सचर टाइप, यानी प्राइमरी रेफ्रिजरेंट की मिक्सचर टाइप में जो अजियोट्रॉपिक सब क्लासिफिकेशन है, ये वो उसकी 500 सीरीज हम उसका नंबर रखते हैं, 501, 502, ये वो नंबर होते हैं। तो ये तो हो गई क्लासिफिकेशन अकॉर्डिंग टू प्राइमरी रेफ्रिजरेंट फंक्शनल पॉइंट ऑफ व्यू से। तो फंक्शनली प्राइमरी टाइप के रेफ्रिजरेंट हमने डिफाइन कर लिए, और प्राइमरी की डेफिनेशन ये बताई कि वो डीएक्स टाइप के एयर कंडीशनर में यूज होते हैं। डीएक्स का मतलब डायरेक्ट एक्सपेंशन, यानी एक रेफ्रिजरेंट डायरेक्टली बॉयल होता है और वो एयर को कूल करता है। सेकेंडरी वो है जो पानी है, मसलन हमने आपको वेपर कंप्रेशन, वेपर एब्जॉर्प्शन सिस्टम में पढ़ाया था कि वेपोरेटर में पानी या अमोनिया, एक्वा अमोनिया में अमोनिया इज द रेफ्रिजरेंट, और लिथियम ब्रोमाइड वाटर में वाटर इज द रेफ्रिजरेंट। वो इनडायरेक्टली चिल्ड वाटर को ठंडा करता है, डायरेक्टली एयर कूलर को ठंडा नहीं करता। तो एयर को डायरेक्टली जो मशीन ठंडी ना करे एयर कंडीशनर में, जबकि एक और दूसरा रेफ्रिजरेंट, कोई और पानी या लिक्विड उसको ठंडा करे, और वो पानी या लिक्विड आके जाकर एयर को ठंडा करे, तो उसको हम कहते हैं सेकेंडरी रेफ्रिजरेंट। सेकेंडरी रेफ्रिजरेंट वो है जो मसलन पानी है, पानी में नमक मिलाते हैं, कैल्शियम क्लोराइड का नमक है, जिससे सोडियम क्लोराइड जो हम खाते हैं, खाने में डालते हैं, सोडियम क्लोराइड है। कैल्शियम क्लोराइड इंडस्ट्री में यूज होता है, तो ये इसलिए डालते हैं कि अमोनिया तो माइनस, यानी हमें रेफ्रिजरेटर में कोल्ड स्टोरेज में माइनस टेम्परेचर चाहिए होता है, तो वहां डायरेक्ट रेफ्रिजरेंट अमोनिया इसलिए नहीं बेचते कि वहां फूड स्टोर होता है, कोल्ड स्टोरेज में फूड स्टोर होता है, और अमोनिया बहुत पॉइजनस है। वो जब एब्जॉर्ब हो जाता है फूड में तो वो कड़वा हो जाता है, फूड खराब हो जाता है, फूड का जायका खराब हो जाता है, कड़वा जहर बन जाता है। इसलिए हम वहाँ रेफ्रिजरेंट डायरेक्ट एक्सपेंशन वाला अमोनिया जो है ना, डायरेक्ट एक्सपेंशन प्राइमरी रेफ्रिजरेंट के तौर पर यूज नहीं करते, बल्कि वहाँ एक पहले वो ब्राइन, यानी नमक और पानी का सोल्यूशन को ब्राइन कहते हैं, ब्राइन बनाते हैं और उसकी खास कंसंट्रेशन होती है, तो ब्राइन को अमोनिया ठंडा करते हैं। तो अमोनिया अगर लीक भी हो तो ब्राइन के साथ लीक होगा, वो फूड के अंदर नहीं जाएगा। अब ये ब्राइन जो है, इसको अलग पाइपलाइन का सर्किट होता है, वो जिस तरह चिल्ड वाटर की अलग लाइन होती है। तो ये ब्राइन नेगेटिव टेम्परेचर, जहां नेगेटिव टेम्परेचर ना चाहिए, सिर्फ एयर कंडीशनिंग चाहिए, वहां ब्राइन की जरूरत नहीं है। वहां हमें बर्फ नहीं बनानी, वहां हमें सिर्फ एयर को कूल करना है, इतना कि बस ह्यूमन कंफर्ट, हमारे बदन को आराम मिले। वो प्लस 10 प्लस 12 डिग्री सेंटीग्रेड तक हमें कूलिंग दे दे, दैट्स ऑल। तो वो जो है ऑर्डिनरी वाटर यूज कर सकते हैं बगैर नमक। तो जो नमकीन पानी होता है उसको हम ब्राइन कहते हैं। तो ब्राइन -15 -30 तक फ्रीज नहीं होता, पानी में नमक मिलाओ, उसकी कंसंट्रेशन बढ़ाते जाओ, हालांकि 30% तक नमक वाइब्रेट हो जाए इसमें, तो वो -30 तक आपको टेम्परेचर देगा और फ्रीज नहीं होगा। इसलिए हम ब्राइन यूज करते हैं अमोनिया प्लांट्स में, जहां कोल्ड स्टोरेज में यूज होता है। अच्छा, ग्लाइकोल वो चीज है, आपने देखा होगा एंटी फ्रीज, गाड़ियों में एंटी फ्रीज यूज होता है। ये सेकेंडरी रेफ्रिजरेंट की दूसरी किस्म है। एक तो ब्राइन था, यानी पानी और नमक का मिक्सचर, दूसरा ग्लाइकोल, ये केमिकल में एथिलीन ग्लाइकोल कहलाता है, और प्रोपिलीन ग्लाइकोल। दो किस्म के ग्लाइकोल हैं मार्केट में, एथिलीन ग्लाइकोल, प्रोपिलीन ग्लाइकोल।
ये इसके डिब्बे आपको 1-1 लीटर के, आधे-आधे लीटर के आपको ऑटोमोबाइल की दुकान से, स्पेयर पार्ट्स की दुकान से मिलेंगे। आप वहां जाएंगे कि मुझे गाड़ी का कूलर, वो एंटी फ्रीज चाहिए, गाड़ी का गाड़ी के उसमें क्या कहते हैं उसको, रेडिएटर में डालने के लिए एक सादे पानी के बजाय, सादा पानी तो होता ही उसमें, आधा लीटर 1 लीटर का डिब्बा जो है ना, वो बाजार से लेकर स्पेयर पार्ट की दुकान से वो ग्लाइकोल डाल देते हैं। ग्लाइकोल की खासियत यह कि वो जिस तरह पानी में नमक डालने से पानी फ्रीज नहीं होता, तो पानी में अब रेडिएटर में नमक वाला पानी डालेंगे तो रेडिएटर सारा गल जाएगा। तो हम ग्लाइकोल डालते हैं, वो ऐसा केमिकल है जो रेडिएटर को जंग लगाने से भी बचाता है, तो इसको इनहिबिटर कहते हैं। तो ये इनहिबिटर भी है और ये एंटी फ्रीज भी है। तो ये पानी में वो सलाहियत पैदा करता है जो पानी में नमक पैदा करता है, यानी कि फ्रीज नहीं होने देता। तो ये तो एंटी फ्रीज भी है, जो चीज फ्रीज ना होने दे पानी, उसको एंटी फ्रीज कहते हैं। तो ये ग्लाइकोल एंटी फ्रीज भी है और ग्लाइकोल इनहिबिटर भी है। इनहिबिट का मतलब रोकना, किसको रोकना? जंग लगने। तो मेटल जो होता है, स्टील का या कॉपर का या